नमस्कार। आज 14 सितंबर हिंदी दिवस के गौरवमय शुभ अवसर पर आप सभी का अभिवादन करती हूँ। हिंदी भाषा के गौरवशाली इतिहास में यह दिन स्वर्ण अक्षरों में अंकित है। 14 सितंबर 1949 को भारतीय संविधान में हिंदी को आधिकारिक राजभाषा का सम्मान प्राप्त हुआ था। हिंदी भाषा की इस महत्वपूर्ण उपलब्धि को 14 सितंबर सन 1953 से प्रतिवर्ष हिंदी दिवस के रूप में धूमधाम से मनाया जाता है। देवनागरी लिपि में लिखी जाने वाली हिंदी भाषा को अगर हम महात्मा गांधी जी के शब्दों में कहें तो यह जनमानस के हृदय की भाषा है और संपूर्ण राष्ट्र को एक सूत्र में जोड़ने में पूर्ण रूप से सक्षम है। हिंदी भाषा ने स्वतंत्रता के संग्राम में पूरे देश को एक सूत्र में बांधा था। हिंदी भाषा अपने समृद्ध साहित्य भंडार, शब्दावली और वैज्ञानिक भाषा शिल्प के कारण निरंतर शोध एवं परिचर्चा का विषय है। आज विश्व के 100 से भी अधिक देशों में हिंदी भाषा पढ़ाई और सिखाई जाती है। हिंदी भाषा की प्रमुख विशेषता यह है कि यह जैसी लिखी जाती वैसे ही बोली भी जाती है। विश्व के समक्ष हिंदी भाषा हमारी भारतीयता की पहचान और हमारी संस्कृति की मशाल वाहक है। हमारे हिंदी दिवस के पालन का उद्देश्य मात्र उपलब्धि के जयगान न होकर एक चेतना के विस्तार का हो, जिसे हम हिंदी भाषा की निरंतर प्रगति के लिए प्रयासरत रहें। हमारे प्रयासों से भारत माता के माथे पर बिंदी बनकर जगमगाती हिंदी भाषा संपूर्ण विश्व पटल पर सूर्य बनकर चमके। धन्यवाद। दो में से क्या तुम्हें चाहिए, कलम या की तलवार? मन में ऊंचे भाव की तन की सक्रिया। नीच भाषा उन्नति अहे, सब उन्नति को मूल, बिना निज भाषा ज्ञान के मिटत नहिं कुछ। चमक उठी सन 57 में, वह तलवार पुरानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुंह, हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली। अरुण ये मधुमय देश हमारा, जहाँ पहुँच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। अरुण ये मधुमय देश हमारा। वे मुस्काते फूल नहीं जिनको आता है मुरझाना, वे तारों के दीप नहीं जिनको भाता है बुझ जाना। जिस साहित्य से हमारी सुरुचि ना जागे, आध्यात्मिक और मानसिक तृप्ति ना मिले, हमें गति और शक्ति ना पैदा हो, हमारा सौंदर्य प्रेम ना जागृत हो, जो हमें संकल्प और कठिनाइयों पर विजय प्राप्त करने की सच्ची दृढ़ता ना उत्पन्न करे, वो हमारे लिए बेकार है, वो साहित्य कहलाने के अधिकारी नहीं है। भारत की भाषाएं सब मिलकर गाएं, भारत की गाथाएं विश्व में फैले इसके गान, वसुधैव कुटुंबकम इसकी शान, हिंदी ही अपनाएं हम, भारत का भार उठाएं हम। भाषाओं को गले लगाना, सारी बहना मिलके बहना।
शोभित गान। सात समंदर मसी करे लेखनी सब बन राई, सब धरती का गद करे हिंदी गुण लिखान जाई। सब मिल गाए हिंदी गान, हिंदी गान, हिंदी गान, हिंदी गान, विश्व में गूंजे हिंदी संवान, हिंदी भारत माँ की बिंदी, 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 हिंदी भारत माँ की द्वारा रचित कविता हिंदी है भारत की बोली प्रस्तुत कर रही हूँ। दू वर्तमान का सत्य सरल, सुंदर भविष्य के सपने दो, हिंदी है भारत की बोली तो अपने आप पनपने दो, इसमें मस्ती पंजाबी की, गुजराती की है कथा मधुर, रसधार देववाणी की है मंजिल बगला की व्यथा मधुर, साहित्य फलेगा फूलेगा पहले पीरा से कपड़े दो, हिंदी है भारत की बोली तो अपने आप पर अपने दो। नादान नहीं थे हरिश्चंद्र, मतिराम नहीं थे बुद्धिहीन, जो कलम चलाकर हिंदी में रचना करते थे नित नवीन, इस भाषा में हर मीरा को मोहन की माल जपने दो, हिंदी है भारत की बोली तो अपने आप पनपने दो। प्रतिभा हो तो कुछ सृष्टि करो, सदियों से बनी बिगाड़ो मत, कवि सूर बिहारी तुलसी का यह बिरुआ नरम उखाड़ो मत, भंडार भरो जन मन की हर हलचल पुस्तक में छपने दो, हिंदी है भारत की बोली तो अपने आप पनपने दो। बढ़ने दो इसे सदा आगे, हिंदी जनमत की गंगा है, यह माध्यम उस स्वाधीन देश का जिसकी ध्वजा तिरंगा है, हो कान पवित्र इसी सुर में इसमें ही हृदय तड़पने दो, हिंदी है भारत की बोली तो अपने आप पनपने दो। धन्यवाद, नमस्ते।